हाँ तो भाई नमस्कार। आज हम बात करेंगे कफ सिरप के बारे में, जो कि मुल्तानी कंपनी का कूका के नाम से आता है। बहुत ही पुराना कफ सिरप है। इसको कफ सिरप नहीं, एक किस्म से गाढ़ा बोल सकते हैं। ये सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, काली खांसी में रामबाण तरीके से काम करता है। इसके अंदर तुलसी, वसा, कुलंजन, यष्टि मधु और पीपली होती है। इसका MRP 110 रुपये के आसपास रहता है और हमें ये 68 रुपये के आसपास आता है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर से भी ज़रूर करें।